हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में एलईडी बल्ब रिपेयर करने वाले हैं जो कि 9 वाट का है। ठीक है, तो देख सकते हैं ये 9 वाट का एलईडी बल्ब है। तो इसको आज की इस वीडियो में रिपेयर करके दिखाने वाला हूं, तो वीडियो जो है फुल वॉच जरूर करिए।